आप सभी श्रोताओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आरोग्य धाम चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज के समय में बदलते मौसम, प्रदूषण, तनाव और गलत खान पान, गलत जीवन शैली की वजह से हमारी इम्यूनिटी कमजोर होती जा रही है। अगर आपको बार बार सर्दी, खांसी, गले में खराश या एलर्जी या कमजोरी महसूस होती है तो आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही जरूरी है, क्योंकि मैं एक बहुत ही सस्ता और पूरी तरह से आयुर्वेदिक और भरोसेमंद प्रोडक्ट AWPL स्लीपियस वेलनेस का एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप के बारे में बताने जा रहा हूं, जो शरीर की नेचुरल इम्यूनिटी को मजबूत करने में मदद करता है और आपको बार बार बीमार पड़ने से बचाने में सहायक है। इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में विस्तृत जानकारी मिल सके। इम्यूनिटी हमारे लिए क्यों जरूरी है? हमारी इम्यूनिटी सिस्टम ही हमें वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन और मौसम की बीमारियों से बचाने का काम करती है। कमजोर इम्यूनिटी का मतलब है बार बार बीमार पड़ना। AWPL स्लीपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप एक आयुर्वेदिक और हर्बल इम्यूनिटी बूस्टर है, जो शरीर की नेचुरल डिफेंस सिस्टम को मजबूत करती है। AWPL का एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप प्राकृतिक रूप से इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है, शरीर को संक्रमण से लड़ने की ताकत देता है और सर्दी, खांसी, जुकाम में ये बहुत ही राहत प्रदान करता है। गले और श्वसन तंत्र को मजबूत करता है, शरीर में ऊर्जा और स्फूर्ति बढ़ाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट प्रोटेक्शन देता है, सीजनल एलर्जी को कंट्रोल करता है। ये बच्चे, बड़े, बुजुर्गों तीनों के लिए ही बहुत लाभकारी है। AWPL स्लीपियस वेलनेस का एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप में कई ताकतवर जड़ी बूटियों और पोषक तत्वों का मिश्रण किया गया है, जिसमें देखिए एक है, सबसे पहले मैं कुछ संक्षेप में बता देता हूं। जिंजर, अदरक आप लोग जानते होंगे, ये शरीर में इन्फेक्शन से लड़ता है। तुलसी के बारे में भी आप लोग जानते होंगे, इम्यूनिटी और सांस के लिए बहुत ही फायदेमंद है। ब्लैक पेपर, काली मिर्च, ये तो आप लोग देखे भी होंगे घर में, जुकाम और खांसी में ये बहुत ही असरदार है। दालचीनी हमें बैक्टीरिया से सुरक्षा देता है। हल्दी के बारे में तो आप लोग ऐसे, ये नेचुरल एंटीबायोटिक है। गिलोय के बारे में कौन नहीं जानता है? गिलोय को इम्यूनिटी किंग कहा गया है। अश्वगंधा कमजोरी और तनाव में बहुत ही लाभकारी है। पपाया लीफ एक्सट्रैक्ट है इसमें, जो प्लेटलेट्स और इम्यूनिटी में बहुत ही सपोर्ट करता है। अर्जुना है, सफेद मूसली है, जायफल है, गोछरू है, जो हमारे शरीर को अंदर से ताकत देता है। ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट है। विटामिन सी और विटामिन ई की भी इसमें भरपूर मात्रा है, जो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में सहायता करती है। यानी एक ही ड्रॉप में पूरा इम्यूनिटी फार्मूला उपलब्ध है। इसके सेवन के बारे में थोड़ा बता दूं। 2 से 5 ml या तो आप सीधे उसको ड्रॉप के रूप में ले सकते हैं, या 100 ml गुनगुने पानी में मिलाकर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। जिनको बार बार खांसी होती है, जिनकी इम्यूनिटी कमजोर है, बदलते मौसम में बीमार पड़ने वाले लोग हैं, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, कामकाजी लोग हैं, वो लोग इसका सेवन अवश्य करें। अगर आप भी अपनी और अपने परिवार की इम्यूनिटी को मजबूत बनाना चाहते हैं तो AWPL स्लीपियस वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप
एक बहुत ही भरोसेमंद आयुर्वेदिक इम्यूनिटी बूस्टर है। इसलिए आप लोग इसका इस्तेमाल बेझिझक कर सकते हैं। आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर देगा और आप बार बार बीमार नहीं पड़ेंगे। अगर आपको एक्स इम्यूनिटी ड्रॉप के बारे में या AWPL का किसी भी प्रोडक्ट के बारे में विस्तृत जानकारी चाहिए तो आप मेरे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मैं आपकी सहायता अवश्य करूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा, ताकि मैं भविष्य में हेल्थ से रिलेटेड और कोई वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और साथ ही साथ मेरे चैनल पे हेल्थ से रिलेटेड और कई वीडियो हैं, उसका भी आपको लाभ मिलेगा। मेरे वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिएगा, ताकि आपके साथ साथ अन्य लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। आप कमेंट अवश्य करिएगा, मैं आपके कमेंट का जवाब जरूर दूंगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।